नमस्कार स्वागत है आप सभी का जेजेन नियूज में और मैं हूँ आपके साथ स्पर्श अगस्त का महिना यानि की साल का आठवा महिना ये महिने कई तोहरों से लेकर दोस्तों और देश के लिए होने वाले इतिहास के बड़े दिनों में भी देखा जाता है वही इस महिने का आज चौथा दिन है जैसे कई लोगों को अपने दोस्तों के साथ चाय पीना पसंद है वैसे ही कई लोगों को अपने दोस्तों के साथ कुछ और पीना पसंद है इससे पहले आप अपने दिमाग के में खयाली पुलाव बनाएं उससे पहले हम आपको बताते हैं कि आज इंटरनेशनल बियर डे है बियर जिसे कहीं लोग अच्छा समझ कर पीते हैं तो वहीं कहीं लोग इसकी कमिया निकालने में जूटे रहते हैं खैर जिस तरह एक सिक्के के भी दो पहलू होते हैं उसी तरह हर चीज में के भी दो पहलू होते हैं हालाकि इस दिन को भी बड़ी धूम धाम से लेकर अपने लोग दोस्तों के साथ मनाते हैं और कुछ खास लोगों के साथ बैट कर मनाते हैं आईए आपको भी बताते हैं क्या है इस खास दिन के पीछे का राज और अखिर क्या है बियर के फायदे और मुकसान तो आपको पता दें कि बियर डे सबसे पहले अमेरिका के कैलिफोर्निया में सेंक्रू में साल 2007 में आयूजित हुआ एक लोकल इन्वेंट से हुई थी और इसी के बाद से इसकी जो पैचान हुई वो लोकल इन्वेंट से इंटरनेशनल लेवल में होने लगी जानकारी के अनुसार ये डे 207 शेरों 6 महादीपों और कुल 50 देशों में ही मनाया जाता है माना जाता है कि ये दिन पहले तक पांच अगस को मनाया जाता था लेकिन साल 2012 के बाद इस दिन की तारीक बदलने की चर्चा होने लगी और ये चर्चा सच निकली दरसल बियर डे 5 अगस से बदलकर 4 अगस को रखा गया यानि की आज कई लोगों के मन में बियर को लेकर तरह तरह की अलगलग धार्नाय होती हैं ऐसे में इन धार्नाओं को हम सपस्ट करते हैं सबसे पहले बात करेंगे बियर से होने वाले कुछ फाइदों के बारे में आपको बता दे अगर आप बियर एक सिवित मातरा में पीते हैं तो इसके कई सारे लाब भी होते हैं जैसे इसके सेवन से एनरजी बनी रहती है नींद नहीं आने की समस्या बनी रहती है cancer का खत्रा कम होता है बालों के लिए बहाद फायदेमंद मानी जाती है बियर इसके साथ ही बियर पीने से skin glow भी करती है तो ये थे बियर के फायदे तो अब बात करते हैं बियर से होने वाले नुकसान के बारे में आपको बता दे कि源 अधिक पीने से मोटापा बढ़ता है लीवर को अधिक खत्रा रहता है बीवर पीने से पाचन प्रक्रिया बिगड़ जाती है वही कैंसर श्रोक और लीवर की समस्या भी पढ़ जाती है इसके अलावा डियवर्टीज की आशंखा भी बढ़ जाती है झाल झाल